मिनी ब्लॉग 16। तो गाइज़ ब्रेकफास्ट करके मैं रूम से निकल गया हूँ, मैं जा रहा हूँ क्लास और आज हमारी है वर्कशॉप। तो गाइज़ अभी हम क्लास ढूंढ रहे हैं, हमें पता ही नहीं हमें जाना कहाँ है। तो गाइज़ हमने सर से पूछा, सर ने बोला वर्कशॉप इधर है। तो गाइज़ अब निकल पड़े और हमारी क्लास है आज वेल्डिंग की। तो गाइज़ आज हमें वेल्डिंग करना है। तो गाइज़ चलते हैं फिर क्लास के अंदर। तो गाइज़ अभी सर ने बोला है पहले वेल्डिंग करने वाली मशीन की डायग्राम बना लो, उसके बाद वेल्डिंग करेंगे। तो गाइज़ अभी सर हमें वेल्डिंग करके दिखा रहे हैं, उसके बाद हम करेंगे। तो गाइज़ अभी टाइम हो रहा है 4:30, हम वापस हॉस्टल आ गए हैं। आज के लिए बस इतना ही। ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कर देना और कमेंट कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब टू माई चैनल।